जब कोई छोटा सा दोस्त तुम्हारे दिल में घर कर जाए और फिर अचानक चला जाए तो वो खालीपन हमेशा रह जाता है। एक दफा की बात है, एक खामोश जंगल में जहाँ सुनहरी धूप दरख्तों को छू रही थी, एक छोटी सी लड़की रहती थी जिसका नाम लिया था। वो सिर्फ 2 साल की थी। उसके बाल बिखरे हुए घुंघरियाले थे और आंखें आसमान की तरह बहुत बड़ी और मासूम। वो हमेशा अपनी माँ की पिकनिक की चादर से थोड़ा सा दूर चली जाती थी, बेफिक्र और खुश। एक नर्म दोपहर को जब वो एक तितली का पीछा कर रही थी जो हंसी की तरह उड़ रही थी, वो एक छोटी सी झाड़ी के पास पहुंची। वहाँ एक छोटा सा लोमड़ी का बच्चा घुटकर बैठा कांप रहा था। वो अपने पसंदीदा टेडी बियर से भी छोटा था। उसका बाल खज़ां के पत्तों जैसा नारंगी था और कान जैसे भूले हुए वादों की तरह लटक रहे थे। उसकी माँ कहीं नहीं थी, वो अकेला था। लिया का दिल पहले ही समझ गया था। उसने सर झुकाया, घुटनों के बल बैठ गई और एक मोटी सी हथेली आगे बढ़ाई। लोमड़ी का बच्चा पहले तो पीछे हटा, फिर सूंघा। उनके दरमियान एक छोटी सी चिंगारी सी उछली। लिया की हथेली उसके नर्म सर पर रख गई। उसने आंखें बंद कर ली और झुक गया, जैसे वो अपनी पूरी मुख्तसर जिंदगी इसी लम्स का इंतजार कर रहा हो। इस लम्हे में जंगल ने सांस रोक ली। वो गले मिल गए। लिया की छोटी बाजुओं ने उसके कांपते जिस्म को ऐसे लपेट लिया जैसे वो सारी ठंडक दूर कर दे सकती हो। और बस यूं ही वो अजनबी नहीं रहे, वो एक दूसरे के खुफिया महफूज ठिकाने बन गए। इसके बाद हर रोज लिया चुपके से वापस आती। लोमड़ी का बच्चा उसी झाड़ी पर इंतजार करता। जब उसकी छोटी सी जूतियां घास में नजर आती तो उसकी दुम हल्की सी हिलती। वो खेलते रहते जब तक सूरज थक न जाता। मौस की गेंदें लुढ़काते, दे ढंगे दायरों ने दौड़ते, चिकोटे फल खाते जो उनके चेहरों को जामुनी कर देते। शाम ढलते वो जुगनुओं को देखते जो गिरे हुए सितारों की तरह झिलमिला रहे होते। लिया की हंसी उसके खुशगवार चीखों में मिल जाती। जब शामें ठंडी होने लगती तो लिया अपनी पसंदीदा कंबल ले आती। वो दोनों को उसमें लपेट लेती, बड़े दरख्त के नीचे घुट कर बैठ जाती। वो बच्चों वाली बातें बड़बड़ाती, मेरा फॉक्सी मेरा, और वो उसकी गाल से नाक रगड़ता। उसकी दुम लिया की कलाई के गिर्द लपट जाती जैसे वादा हो। उन खामोश लम्हों में बड़ी दुनिया छोटी और मेहरबान लगती। मगर गर्मियां हमेशा नहीं रहती। एक दिन आसमान गुस्से में आ गया। सियाह बादल घुट घुट कर आए, भारी और नीचे। बारिश शुरू हुई, पहले हल्की फिर शदीद। गरज चीखती हुई वार्निंग देती रही। लिया की माँ दूर से पुकार रही थी, आवाज फिक्र में डूबी हुई। लिया ने अपने लोमड़ी को और भी मजबूती से गले लगाया। वो जाना नहीं चाहती थी। लोमड़ी का बच्चा सिसकियां भरता, पंजे उसके कपड़े में गाढ़े हुए, बड़ी बड़ी आंखें इल्तिजा कर रही थी, रहो बराहे मेहरबानी रहो। मगर मजबूत बाजुओं ने उसे उठा लिया। नहीं फॉक्सी नहीं। उसकी आवाज चीख में बदल गई जब वो पीछे हाथ बढ़ाती रही। छोटी हथेली माँ के कंधे पर से आगे बढ़ती रही। कीचड़ में छलांगे मारती, मगर फिसल गया, गिरा और फिर उठा भीगा हुआ और छोटा। वो वहीं खड़ा रहा, कान झुके हुए, उन्हें गायब होते देखता। उसकी छोटी चीख तूफान में गुम हो गई। दिन लामुतनाही सुरमई में बदल गए। घर में लिया खिड़की के पास बैठी रहती, कीचड़ वाला कंबल सीने से लगाए जो अब भी उसकी खुशबू रखता था। वो जंगल को घूरती, बार बार उसका नाम बड़बड़ाती, आंसू खामोशी से गालों पर बहते। माँ की कोई बात उसके अंदर की खाली जगह नहीं भर सकती थी। का बच्चा उसी कंबल के कोने पर घुट कर बैठता जिसे लिया ने छोड़ दिया था। बारिश उसके बाल भीगा देती, वो कांपता, उसकी महक सूंघता जो कम हो रही थी और इंतजार करता। दिन गुजरते, वो अक्सर कुछ नहीं खाता। एक बार वो घर की तरफ लंगड़ाता चला आया, उम्मीद की एक चिमकी, मगर गरज ने डरा दिया। वो वापस भागा और गिर पड़ा। सर्द जमीन पर एक छोटी सी नारंगी गेंद, एक आंसू उसके भीगे नाक पर बह रहा था। फिर वो सुबह आई जब बारिश आखिरकार रुक गई। लिया भागी, वो झाड़ी तक पहुंची, दिल धड़कते हुए। फॉक्सी फॉक्सी मैं आ गई हूँ। झाड़ी खाली थी, सिर्फ चंद नर्म नारंगी बाल शाखों में फंसे और छोटे पंजों के निशान जो गहरे तारीक जंगल की तरफ जा रहे थे। वो घुटनों के बल गिर गई, कंबल उसके हाथों से गिरा और फिर सिसकियां आई, गहरी कच्ची, उसके पूरे जिस्म को हिला देती हुई। वो ऐसे रोती रही जिससे सीने में दर्द होता है, क्योंकि कोई बेशकीमती चीज हमेशा के लिए छिन गई हो। हवा मेडों में सरगोशी करती गुजरी, आखिरी नारंगी बाल को भूत की तरह उड़ा ले गई। वक्त सुस्ती से गुजरता रहा, मौसम बदलते रहे, झाड़ी जंगली हो गई, कंबल धुंधलाकर घास और मिट्टी में धंस गया। मगर एक बहार के दिन एक तन्हा जंगली फूल उसके धागों से निकल आया, छोटा, बहादुर, धुंधले रंगों के मुकाबले में चमकता हुआ। कुछ दोस्तियों को सिर्फ एक मौसम मिलता है, वो गर्म और रोशन आती है, हंसियों, नाक रगड़ने और बच्चों वाली बातों में भरी हुई। वो हमें प्यार का एहसास सिखाती है, इससे पहले कि हम लफ्ज भी जानते हो। और जब वो चले जाते हैं
बहुत जल्दी, बहुत खामोशी से, तो दुख रह जाता है, मगर वो गर्मी भी रह जाती है जो उन्होंने लाई थी, वो प्यार जो रहता है हमेशा।